sets, coaches or participants. आज जो डेली का ट्रेनिंग हम वार्म कर रहे हैं, कूल डाउन कर रहे हैं, उसी के बारे में इम्पोर्टेंस ऑफ वार्म एंड कूल डाउन के बारे में आज क्लास है. वो क्लास जो उसी के बारे में ब्रीफली बता रहे हैं पूजा संग. सबसे पहले हमारे साथ मिल रहे एशियन रिकॉर्ड होल्डर एशियन चैंपियन परमिंदर सिंह. स्पेशली वो हमारा जो साथ मिल रहा है डेली तो क्लास है दो बार साथ बैठा है. आज जो डेली जो क्लास में अटेंड कर रहे हैं उसको क्या उसका बेनिफिट्स के बारे में आज बताएगा. वेलकम परमिंदर सिंह. गुड मॉर्निंग सर. Hello, good morning all the coaches and athletes. Firstly, I would like to say it's a very great initiative taken by and Rowing Federation of India to help athletes and to train them. And in this period of COVID-19, it's a very helpful step to taken towards the athletes to give them knowledge, not only towards the athletes, also towards the coaches to help them with the new knowledge and about new concepts, about new training. As you all know, it's a very difficult for an athlete to train individually. So here we have around 4 to 5 coaches who are always monitoring all the students and all the athletes. That's all. Thank you. Thank you, Parmita Singh. चलो हम जाएंगे आज का क्लास का सेशन में वार्मिंग अप के बारे में और कूल डाउन के बारे में पूजा सांगन जाएगा. वेलकम पूजा सांगन आज के क्लास के लिए. पूजा वेलकम. थैंक यू सर. फर्स्ट ऑफ ऑल अ वेरी गुड मॉर्निंग टू एवरीवन. आई पूजा सांगन एक्सटेंड अ वेरी वार्म वेलकम टू ऑल द एलीट अपॉइंटमेंट्स of Rowing Federation, respective coaches, and all the athletes with today's impartial session. It is heartening to say that the response of the rowers in India is increasing day by day in impartial session during this testing time of pandemic. Every day morning session with lots of enthusiasm, energy, and willpower, with tireless efforts of our coaches, especially Ismail sir, Paula sir, Indrapal sir, Saji sir, and Joe sir. Today, this e-learning has achieved a new high level within a short span of time. My sincere thanks and gratitude to your respected coaches, sir, for giving me an opportunity to share my knowledge, experience, and skills with you all. And now, I would like to start session. Ismail sir, may I start it? Please, carry on, Pooja. Please start. Ismail sir? Yeah, please start. Yes, carry on. Thank you, sir. So today we will discuss about the importance of warming up and cool down. Why do always do we do warm up before starting any main workout? Our coaches always start say that just do warm up before main exercise. So we do warm up is to done to tone up the body so as to meet the ensuing activities. Before we do our main exercise, we do our body warm up to tone, just we convert our body, yes, that we are ready for the main workout. A preliminary exercise of physical and mental preparation for a strenuous exertion, where we use energetic exercise, we can't, hum seedha jaake nahi kar sakte. सबसे पहले हमें तैयारी करनी होती है. वी हैव टू प्रिपेयर आवर माइंड. यस, लेट टेक एन एग्जांपल ऑफ वेट ट्रेनिंग. इफ वी हैव हैवी वेट ट्रेनिंग, वी जस्ट गो डायरेक्टली, वी डोंट गो डायरेक्टली दैट या वी विल डू हैवी वेट ट्रेनिंग. फर्स्ट व्हाट वी डू, व्हाट वी प्रिपेयर आवर मेजर मसल्स दैट विल बी वर्किंग फॉर द हैवी वेट ट्रेनिंग. वी प्रिपेयर देम, वी प्रिपेयर आवर माइंड. यस, आई हैव टू लिफ्ट दिस मच वेट एंड दिस मसल्स विल बी यूज्ड. आई हैव टू टेक केयर ऑफ दिस. So in warm up, we prepare our these muscles. It increases temperature of blood and muscles, improve the performance.
as yesterday only Ismail sir has discussed about this transport of oxygen in our body. So this is the reason we our blood temperature increases, with that our flow of blood also increases, and with the flow of blood, but oxygen inhale also transport to the main tissues, and it improves our muscle strength and muscle movement also. Types of warm up, there are two types of warm up we do, active warm up and passive warm up. अगर हम कहीं बाहर जाते हैं और जहां हमें कंपटीशन से पहले अगर प्लेस नहीं मिलती वार्म अप करने के लिए, तो अगर मौसम भी खराब है, सो व्हाट वी डू, हम जैकेट्स पहन के वार्म अपने आप की बॉडी टेम्परेचर हीट करते हैं. दैट विल बी द पैसिव वार्म अप, कि विदाउट एनी मूवमेंट वी डू वार्म अप. एक्टिव वार्म अप इज लाइक वी डू फिजिकल एक्टिविटीज, वी डू जॉगिंग एक्सरसाइज एंड ऑल, दीज आर द एक्टिव वार्म अप. एंड बेटर इज एक्टिव वार्म अप. Importance of warm up. What are the importance of warming up? Why we always go for the warm up? Already discussed, increase the body temperature, increase the speed of transfer of oxygen and fuel to the tissues. Of course, if blood flow increase, then transport of oxygen will also increase, and it will fuel to the tissues. Increase the metabolic rate. Once we start working physical activity, our calories burn increases. It reduces anxiety and tension. We have two hormones, cortisol and adrenaline, and when we do warm up or running, that adrenaline rush is released. Okay sir, okay sir, no problem. Once you read, then give the little bit, include the Hindi also. Okay sir. So most of the kids, you will better understand. This is most important class today we are going. It's better to little bit mix the Hindi and English both. Okay sir. अच्छा, ये हमारी एंजाइटी और टेंशन को भी कम करता है. जैसे कि अगर हम रनिंग करते हैं तो हमारे किडनी के ऊपर कोर्टिसोल एड्रेनलिन ग्लैंड्स होते हैं, जो कि हमें एड्रेनलिन रश रिलीज करते हैं, और कोर्टिसोल जो होते हैं हॉर्मोन्स, वो रिलीज होते हैं. तो जिससे अगर हम रनिंग कर रहे हैं तो फिर उससे उस टाइम वो रिलीज होते हैं, तो हमारा फोकस, हमें हैप्पीनेस मिलती है, एक थोड़ा रिलैक्सेशन मिलता है. टेंशन और एंजाइटी भी हमारा फोकस मेन वर्कआउट की साइड, हमें क्या करना है, उस साइड कन्वर्ट हो जाता है. तो फिर अगर हम वार्म अप करते हैं तो हमारी टेंशन और एंजाइटी कम हो जाती है. इट अवॉइड्स इंजरीज. अगर हम डायरेक्टली मेन वर्कआउट के लिए जाएंगे, हम रेस्ट पोजीशन में हैं और हम सीधा अगर वे मेन वर्कआउट करने लग जाते हैं, वी लिफ्ट हैवी वेट, तो अगर ऐसे करेंगे तो हमारी जो मसल्स हैं उनमें मसल्स डैमेज होने का वो रहता है. अगर हम डायरेक्टली कर रहे हैं तो हमारी मसल्स में पेन होगा, या मतलब मसल टियर हो जाएंगी. तो ये हमारा जो वार्म अप होता है, ये हमें पहले से प्रिपेयर कर देता है, हमारी मसल्स को एक्टिव कर देता है, जो कि हमें इंजरी से बचाता है. इट इंक्रीजेस फ्लेक्सिबिलिटी. अगर हम डायरेक्टली बेड से उठ के कुछ भी करेंगे और बेंड होने का ट्राई करेंगे, तो डायरेक्टली जितना हम रेगुलर बेंड होते हैं उतना नहीं हो पाएंगे. और अगर हम वार्म अप करके जस्ट ट्राई दिस ओनली, इफ वी आर टचिंग लाइक दिस, we can't touch it. And once we rub, अगर हम ऐसे रब करके भी, थोड़ी देर रब करके भी टच करते हैं, तो अपनी जो फ्लेक्सिबिलिटी है नीचे टच करने की, वो इंक्रीज हो जाएगी. वो इंक्रीज क्यों हुई? क्योंकि तुमने अपना वार्म अप किया, ये जो है पॉइंट्स थे तुमने वो गर्म किए. तो ऐसे ही अगर हम मेन वर्कआउट करते हैं तो हमारी फ्लेक्सिबिलिटी इंक्रीज हो जाती है, हमारी बॉडी स्टिफ होती है अगर उठते हैं तो, और अगर हम वार्म अप करके करते हैं, देन इट्स फ्लेक्सिबल फॉर दैट टाइम. इट रिड्यूसेस ब्लड लैक्टिक एसिड. यस्टरडे ओनली सर ने बताया था कि हमारे अगर हम डायरेक्टली वर्कआउट करके, मेन वर्कआउट करके बैठ जाते हैं, तो जो लैक्टिक एसिड होता है, जहां हमने फिनिश किया वो वहीं डिपॉजिट हो जाता है. और इनकेस हम वार्म अप करते हैं नेक्स्ट डे, तो जो ब्लड लैक्टिक कल का जो ये जमा हो रखा था वो अपनी बॉडी में डिप्लेक्ट हो जाता है, मतलब अलग अलग जगह जहाँ मेन मसल्स, जहाँ मेजर मसल्स थी, उधर से चला जाता है, और जो कि हमें नेक्स्ट डे मेन वर्कआउट करने में हेल्प करता है.
increases the speed of muscles. अगर हम वार्म अप अच्छे से हुए हैं, अपना ऑक्सीजन ट्रांसपोर्ट हुआ है, हमारे टिश्यूज तक फ्यूल गया है, मसल्स गर्म हुई है, तो उनकी स्पीड भी बढ़ जाती है. देन वी हैव लिम्बरिंग डाउन, एज इन नॉर्मली वी से कूलिंग डाउन. व्हाई इज इट इम्पोर्टेंट एंड व्हाट इट मीन्स? कूलिंग डाउन आफ्टर ट्रेनिंग हम हमेशा करते हैं. वंस मेन वर्कआउट करने के बाद हमेशा हम कूल डाउन पे जाते हैं. Allows the body to transit gradually from an exertional state to a resting position. ये हमारा होता है कि जैसे हम वर्कआउट कर रहे हैं, उसके बाद हम अगर डायरेक्टली वैसे ही बैठ जाते हैं तो अपनी हार्ट रेट नॉर्मल आने में बहुत टाइम लेती है, और अगर हम कूल डाउन करते हैं तो जिस पोजिशन में हमने स्टार्ट किया था वी विल फील रिलैक्स, और जो हमारी जो रेस्टिंग स्टेट थी हमने स्टार्ट करने के जिस टाइम वार्म अप के टाइम हमारा जो पोजीशन था हम वापस उसी में आ जाएंगे. वॉकिंग और जॉगिंग फॉर द 5 to 10 minutes आफ्टर मेन वर्कआउट. इफ यू आर डूइंग कूलिंग डाउन देन डू जॉगिंग और वॉकिंग और सम एक्सरसाइज. हमेशा हमें जॉगिंग और वॉकिंग करनी चाहिए, हमें डायरेक्टली बैठना नहीं चाहिए मेन वर्कआउट के बाद. देन वी हैव टाइप्स ऑफ लिम्बरिंग डाउन. वी हैव टू टाइप्स ऑफ लिम्बरिंग डाउन, एक्टिव एंड पैसिव. जैसे कि हमारे वार्म अप में था, इसमें भी हम एक्टिव होता है, हम जॉगिंग और वॉकिंग करके हम अपने आप को वापस उसी पोजिशन में लाते हैं अपनी रेस्टिंग में. और पैसिव में हम करते हैं, हम अगर थकान महसूस करते हैं वी गो फॉर द आइस बाथ, एंड उसमें हमारी फिजिकल मूवमेंट नहीं होती, वी जस्ट गो टू एंड सिट डाउन देयर. और सोना बात हो गया, तो ये सब जो होता है जिसमें हमारी कोई भी फिजिकल मूवमेंट नहीं होती वो हमारा पैसिव कूल डाउन होगा. देन वी हैव इम्पोर्टेंस ऑफ लिम्बरिंग डाउन. इसकी क्या इम्पोर्टेंस है? बॉडी टेम्परेचर बिकम्स नॉर्मल. अब मेन वर्कआउट करते हैं, हार्ट रेट भी बढ़ जाती है, ब्लड और जो अपना बॉडी टेम्परेचर है वो भी इंक्रीज हो जाता है. और हम कभी भी नोट करना, मेन वर्कआउट के बाद हम बहुत ज्यादा गर्म मिलेंगे, तो अगर हम थोड़ा मेन वर्कआउट के बाद कूल डाउन करते हैं, जॉग करते हैं, वॉकिंग करते हैं और एक्सरसाइज करते हैं, फिर उसके बाद हम नॉर्मल फील करते हैं और बॉडी टेम्परेचर भी अपना नीचे आ जाता है. देन वी हैव प्रॉपर रिमूवल ऑफ वेस्ट प्रोडक्ट्स. वेस्ट प्रोडक्ट्स आर द लैक्टिक एसिड्स, और जो कि हमारे मसल्स को अगले दिन बहुत ज्यादा स्टिफ कर देते हैं, और हमारे मूवमेंट होने में हम कहते हैं कि मसल्स पैक होगी हो नहीं रहा, वो हमारा लैक्टिक एसिड डिपॉजिट होता है जो कि हमने अच्छे से कूल डाउन नहीं किया इस वजह से. सो डू cool down after the main workout. It will remove the waste products and lactic acids. Then we have reduced the chances of dizziness or fainting. अगर हम continuously main workout कर रहे हैं और जाके हम बेड पे लेट जाते हैं तो हमें vomit type feel होता है, और ये होता है यार आज तो बहुत ज्यादा थक गए, it just because of a cool down. हम cool down नहीं करते, हम ergometer के बाद directly इतना जितना ज्यादा hard work करवाते हैं, जितना hard अगर हमें ergometer दे दिया और उसके बाद हमने कूल डाउन नहीं किया अच्छे से प्रॉपरली, तो हमें फील होता है कि वोमिट आने को हो रखा, पूरे दिन गर्म रहती है बॉडी, वो इसीलिए रहती है क्योंकि उसके बाद हम अच्छे से कूल डाउन नहीं करते. तो ये हमें कूल डाउन करना चाहिए टू रिमूव आवर डिजीनेस. और इट दैट वी हैव मसल्स डू नॉट रिमेन स्टिफ. अगर हमने कूल डाउन नहीं किया तो अपने स्टिफनेस हो जाती है, मसल्स पैक हो जाते हैं. ऑलरेडी डिस्कस्ड, मसल्स पैक हो गए तो अगले दिन तुम वर्कआउट के लिए इट विल बी डिफिकल्ट फॉर यू. हार्ट रेट रिटर्न्स टू द इनिशियल स्टेज. अपनी हार्ट रेट वर्कआउट के दौरान 180 तक चली जाती है, मेन हाई वर्कआउट्स में 192 इवन. तो फिर अगर हम बाद में कूल डाउन करते हैं तो फिर उसके बाद हमारी ग्रेजुअली वो नीचे आ जाती है. व्हाई यू शुड बी, हमें क्यों करना चाहिए? ऑफकोर्स टू इम्प्रूव आवर परफॉर्मेंस. इम्प्रूव अपनी परफॉर्मेंस बढ़ाएगा, हमें इंजरी से बचाएगा, हमारी हार्ट रेट को प्रिपेयर करेगा वार्म अप. अगर हमें मेन वर्कआउट करना है तो यहाँ ऐसे ही नहीं है कि हम उठ के सीधा 60 हार्ट रेट में ही वर्कआउट कर रहे हैं, उसके लिए हमें प्रिपेयर होना पड़ेगा. हार्ट रेट मेन वर्कआउट की तरह हमें इसको प्रिपेयर करना पड़ेगा, और ये हम कर सकते हैं डायनामिक स्ट्रेचिंग, स्टैटिक और 10 minutes जॉगिंग वी कैन डू इन दैट. देन वी हैव कूलिंग डाउन. ब्लड सर्कुलेशन में हेल्प करता है अपनी मसल सोरनेस. अगर हमारे मसल स्टिफ हो जाती हैं और मसल्स में पेन हो रहा है तो हम कूल डाउन करके इन्हें हटा सकते हैं. हार्ट रेट को वापस उसी रेस्टिंग पोजीशन में लाने के लिए हम कूल डाउन करते हैं, इसमें हेल्प करता है ये.
or we do static stretching or walking or jogging, and after that we'll do exercise also. So today's workout will be our core training, and before going this, I want to have an interaction session with you all. अभी तक हमने जितना भी सीखा आज हम थोड़ा सा ब्रश अप करेंगे ओके okay? और मैं मसल्स का नेम लूंगी जो कि हमें रेगुलरली बोला जा रहा है, रेगुलरली जो मसल्स यूज हो रही हैं, वो हम मैं मसल्स का नेम लूंगी और तुम्हें अपना फिंगर पॉइंट आउट करके शो करना है विच मसल इज दिस ओके क्वाड्रिसेप्स I'm looking, just show me. Where is quadriceps? Varsha? Apni quadriceps muscles kaun si hai? Which are our quadriceps muscles? Don't shy, mirko batao tum kahan hai. I'm just brushing up our knowledge. Just give me response. Hamstring muscles. Nobody is showing. Okay. Now again, I'm telling. These are quadriceps muscles. These are quadriceps muscles. These are hamstring muscles. And this we call glutes. This is our calf muscles. And these are deltoid muscles. And we have here latissimus dorsi. So these muscles are also major muscles of the groin. ये तुम्हें हमेशा daily एक महीना हो चुका है. Regularly use हो रहे हैं तो you should know these. So now we'll go with today's workout. And today's workout is core training. So there we will have warm up first, then we'll do main workout with 11 exercise. Number of sets will be 2. उसमें 45 second on रहेगा और 15 second का off रहेगा, rest रहेगा. Rest interval जो sets के बीच में rest रहेगा वो 3 minute का रहेगा. और कुछ exercise में timings अलग है. सबसे पहले we'll do plank and leg extension. We normally do this. अगर हम कोर वर्कआउट ही कर रहे हैं तो ऑफ कोर्स इट टाइटन्स आवर कोर, हमारे ग्लूट्स, हिप्स एंड थाइस को स्ट्रॉन्ग बनाता है और हमें बैलेंस इंप्रूव करने में हेल्प करती है. देन वी हैव साइड प्लैंक, जो हमारे ये ऑब्लिक एब्डोमिनल मसल्स होते हैं इन्हें स्ट्रेंथ करती है, और जो मसल्स हमारे हिप्स और चेस्ट और ये शोल्डर मसल्स हैं, अगर हम ऐसे यूज कर रहे हैं तो ये इन्हें भी ट्रेन करती है. रशियन ट्विस्ट, इट्स टोन आवर कोर, हमारी कोर को, ऑफ कोर्स ये अगर हम ये मूवमेंट कर रहे हैं तो हमारी कोर को स्ट्रॉन्ग करता है, साथ में शोल्डर एंड हिप्स भी यूज हो रहे हैं तो इन्हें भी हमारे स्ट्रॉन्ग करता है, और ये हमें ट्विस्टिंग में हेल्प करती है. मेनली यूज होता है ये जो कैनो कैक वाले यूज करते हैं फॉर द क्विक मूवमेंट, ये हम अगर मोशन मूवमेंट्स होती हैं और जैसे हम कैच ले रहे हैं तो उस दौरान ये हमारे यूज होती है. देन वी हैव हिप थ्रस्ट लेग एक्सटेंशन, इसमें हम वन लेग अप करके हम ये करते हैं, और ये है जो हमारे ग्लूट हैं, क्वाड्रिसेप्स हैं, हैमस्ट्रिंग्स हैं, ये मसल्स टारगेटेड रहती हैं और ये हमारे ग्लूट्स को स्ट्रॉन्ग बनाने में हेल्प करती है. और इसमें जो हिप है उसको डाउन ना रखें, इसको थोड़ा अप ही रखें और लेग्स के साथ
लेग मूवमेंट के साथ इसको हम करेंगे और इसको हम 30-30 सेकंड में कन्वर्ट करेंगे. 30 सेकंड विद वन लेग, देन 30 सेकंड विद अनदर लेग. दिस विल बी फॉर द 1 मिनट. देन वी हैव पिलाटिस स्विमर. आज हम बिना पानी के स्विमिंग करेंगे. इन दिस मसल वी विल यूज आवर बैक मसल्स आर यूज्ड. बैक पेन जिनको होता है ये बहुत अच्छी रहती है. इट बैक पेन को कम करती है ये, और जो हमारा पोस्चर है, स्टेबिलिटी है, उसमें इम्प्रूवमेंट होती है. देन वी हैव प्लैंक एंड शोल्डर टैप. वी मेनली डू दिस एक्सरसाइज एज इट स्ट्रेंथन द कोर, ग्लूट्स, आर्म्स एंड शोल्डर्स. मेनली फुल बॉडी यूज हो रही है इसमें. डेल्टोइज मसल्स यूज हो रही है, अपनी पेक्टोरलिस मसल्स जो हमारे यहाँ होती है वो पेक्टोरलिस मसल्स हैं जो कि हमारी ये रोइंग में भी यूज होती है. एंड ओब्लिक्स यहाँ हमारे जो साइड में होते हैं स्टमक के, हम साइड में बोलते हैं, ये हमारे ओब्लिक्स होते हैं, एक्सटर्नल एंड इंटरनल ओब्लिक्स. तो ये इन्हें भी मसल्स ये भी यूज होती हैं. और जो है रेक्टस एब्डोमिनिस, ये जो हमारे पेट के सेंटर जो हम एब्स का वो बोलते हैं, ये हमारी रेक्टस एब्डोमिनिस मसल्स यूज होते हैं. देन वी हैव सुपरमैन एक्सरसाइज. नॉर्मल ट्रेनिंग में हमेशा इंक्लूड होती है ये हमारी, एज इट स्ट्रेंथन आवर अपर एंड लोअर बैक. और इसमें हमारे ग्लूट्स, शोल्डर, हैमस्ट्रिंग मसल्स, इसमें हमारे ये जो यूज होते हैं. फिर हम करेंगे वीएफ एक्सरसाइज. इसमें हमारे रेक्टस एब्डोमिनिस और एक्सटर्नल ओब्लिक्स, इंटरनल ओब्लिक्स हमारे इसमें यूज होते हैं. और जो हमारे क्वाड्रिसेप्स हैं, हैमस्ट्रिंग्स मसल्स हैं, ये भी यूज होते हैं. हमारे ट्रंक और कोर को ये इम्प्रूव करता है. देन वी हैव क्रॉस बॉडी माउंटेन क्लाइंबर. इस एक्सरसाइज में वी विल ट्राई टू टच आवर नी विद द ऑल्टरनेट एल्बो. इसमें ये जो हमारा नी है, हम इसको ऑल्टरनेट जो हैंड है उसको हम टच करने की कोशिश करेंगे. इसमें जो मसल्स वर्क कर रही है हमारे डेल्टोइड्स, बाइसेप्स, ट्राइसेप्स, ग्लूट्स, कोर, क्वाड्रिसेप्स, हैमस्ट्रिंग्स मसल्स जो है हमारे यूज हो रहे हैं. ये हमारा इम्प्रूव करता है कोऑर्डिनेशन में और बैलेंस में और फैट बर्निंग में ये हमारे हेल्प करता है. कोऑर्डिनेशन जो हमारे बहुत ही ज्यादा इम्पोर्टेंट है. अगर हम रोइंग कर रहे हैं तो हमारे किस तरह से हैंड मूवमेंट और कैसे कैच का और विद हमारे कैसे लेग्स को साथ लेके जाना है, तो हमारा एक बॉडी कोऑर्डिनेशन होना चाहिए एक परफेक्ट स्ट्रोक के लिए. तो ये मसल इट इज यूजफुल फॉर दैट. देन वी हैव सीजर किक. दिस मसल्स आर ग्लूट्स, क्वाड्स एंड अडक्टर्स. ओके, ऑलवेज वी डिस्कस दैट देयर आर टू, अबडक्टर्स एंड अडक्टर्स. सो ये जो डेफिनेशन तुम्हें डेली दी जा रही है, ये जस्ट हमारे खुद की नॉलेज के लिए नहीं दी जा रही. ये जब तुम नोट डाउन करो और ये मसल्स का नेम इस लॉकडाउन में फायदा उठाओ और ये मसल्स के नेम याद करो. अगर एक स्पोर्ट्स पर्सन है, अगर हम जाके कहते हैं यहाँ दर्द है तो ये अच्छा नहीं लगता. एंड इफ वी से कि हमारे डेल्टोइड में पेन है, इन दिस मसल आई हैव पेन, सो इट विल लुक या इट्स परफेक्ट स्पोर्ट्स मैन. सो जस्ट लर्न दीज मसल्स जो कि हम डेली यूज कर रहे हैं, तो यू शुड नो दैट. स्ट्रेंथन द लोअर बॉडी, ये हमारी लोअर बॉडी स्ट्रॉन्ग करती है और इंक्रीज आवर फ्लेक्सिबिलिटी. देन वी विल डू द लास्ट एक्सरसाइज, बैक बोज. ये हमारे स्पाइनल फ्लेक्सिबिलिटी को इम्प्रूव करता है और हमारे कोर और चेस्ट के बैलेंस को इंक्रीज करता है. सो वी विल स्टार्ट विद वार्म अप. रेडी फॉर द वार्म अप. Just be ready.
You can take a water, a sip of water if you want to take, and we'll start with the warm up. Okay, start. With that, we will start. Hamesha, hum koi bhi workout start karte hain, to we randomly don't go with any muscle. We hame series mein start karna hota hai. Ya to hum start karenge upar se ya fir niche se. Okay, side change. Okay, down seventh. Upside, change, hand change. हम कभी भी वार्म अप स्टार्ट करने से पहले स्टैटिक एक्सरसाइज करते हैं, हम अपने मेजर मसल्स को यूज करेंगे, ठीक है, उन्हें एक्टिव करेंगे. Then we'll, after doing jogging, we will do minor muscles will go with them. Okay, change. Side change. Change. Side change. Change, hold both leg. और वार्म अप स्टार्ट करने से पहले जितना तुम्हारी कैपेबिलिटी जितना तुम नॉर्मली जा रहे हो उतना जाए फोर्सफुली अपने आप नीचे मसल्स को जोर ना लगाए. ओके चेंज चेंज. Now we will do some jumping exercise. Okay, change. Jump with both legs. High knee jump. Bucky. Okay, change. Change side to side. Legs forward and backward. Change. Change. Leg change. Change. Okay, change. Can star jump.
change 10 push-ups. Change. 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 Okay, just drink water. We'll start with the main workout. Pooja, just a moment. Can you hear me? I request to all coaches. Okay, ready? Pooja, just a moment. Just a moment. First, we will do plank with leg extension. Pooja, just a moment. I request to all coaches, respective coaches from the state and class, and especially for the who's participating rowers. Will be of 45 seconds. Pooja, just a moment. May I start, sir? Pooja, just wait. 1 minute, wait. Just a moment. Ismail sir, कुछ बोल रहे हैं इसके बाद. Hello. Pooja, एक मिनट रुको. Ismail sir, एक instruction दे रहे हैं उसके बाद. Okay, sir. हम अभी वॉच कर रहा आपका वार्म अप. कई बच्चे I don't want to take the names. Jo sahi exercise, simple exercise, they coming doing on the in front of the camera. Jo thoda sa mushkil hai, especially like push-ups wagera hai, they going to the side, is not coming the camera. Aur bhi zyada mushkil hai to they switch off the camera. Pehle bhi coaches bata chuke hai, agar aapko koi objection hai to without camera bhi kam sakte hai. Lekin I think say day by day, इम्प्रूव और फिजिकल एक्टिविटीज नॉलेज के साथ साथ आपका जो टेक्नोलॉजी है फोन को यूज करने का कैमरा का वो भी काफ़ी बढ़ते जा रहा है. यू आर वेरी स्मार्ट दैन द एनी कोचेस. ये जो प्रोग्राम चला रहा है आपके बेनिफिट के लिए. अब जो जितना मेहनत करोगे आपके लिए कल को उतना अच्छा है. अभी जो गोल्डन अपॉर्चुनिटी है आप उसको मिस यूज करेंगे तकलीफ आपको होगी. कल को आपको परफॉर्मेंस करना पड़ेगा. प्लीज डोंट डू दैट. बी सीरियस. और जैसा एक्सरसाइज शुरू होती है आपको शुरू हो जाना चाहिए. अभी फोर्थ वीक चल रहा है कोई नया एक्सरसाइज नहीं कर रहा है वही रिपीट होते जा रहा है. आपको देख के करने की जरूरत नहीं. जैसा बता दिया जंप स्क्वाट और जंप स्क्वाट करना है प्लैंक से तो प्लैंक्स करना है पुशअप पुशअप. अभी नया कोई एक्सरसाइज नहीं है. करने से पहले कोचेस ये भी बता रहा है कि किस तरह करना है. अभी भी आज भी समझ में नहीं आया तो हम इस रोइंग के लिए बेकार है बिल्कुल. बी सीरियस गर्ल्स एंड बॉयज. एंड भी अपने जो कोचेस है अपना अपना टीम्स को थोड़ा सा मॉनिटर करते रहो कि कई कोचेस है अपना रेस्पेक्टिव कोचेस आपके टीम के मेंबर्स के पे थोड़ा सा ध्यान रखो ताकि बाद में अलग से प्राइवेटली उनसे फोन में बात करके करें. ये बहुत मुश्किल से चला रहे जो प्रोग्राम इसको मिसयूज ना करें.
उसका पूरा का पूरा फायदा उठाए. थैंक यू वेरी मच. थैंक यू इस्माइल साहब. जैसे इस्माइल साहब ने बोला जो कैमरा के सामने आने से जितना फोकस यहाँ पर बैठा हुआ है ये सभी आप लोगों की ट्रेनिंग को वॉच कर रहे हैं. यहाँ पर मिस्टेक हो रहा है उसी को क्लियर करने के लिए जो कोचेस पूरा जो एक्सपर्ट कोचेस पूरा बैठा हुआ है. अब अगर आप लोग कैमरा का साइड में गया नहीं तो कैमरा स्विच ऑफ किया तो उसका कोई फायदा नहीं उठा सकता है. इस ट्रेनिंग का ये जो लॉकडाउन पीरियड में ये जो ट्रेनिंग प्रोग्राम चल रहा है इसका मैक्सिमम फायदा उठाना है. सभी कैमरा के सामने आके करो तब जाके जो गलतियां कर रहे हैं उसको क्लियर करके जाएगा कोचेस. ओके पूजा स्टार्ट कर सकते हैं. पूजा मैं आपका म्यूट है अनम्यूट कर लीजिए. स्टार्ट हो गया अभी स्टार्ट क्विकली टेस्ट शुरू हो गया. सभी स्टार्ट करो. कम ऑन दीपिका. जितना ये स्टार्ट करोगे अभी इंक्रीज द टाइम. अलग एक्सरसाइज से प्लैंक एंड लेग एक्सटेंशन करो. सभी प्लैंक पोजीशन में लेग एक्सटेंशन करना है. अप करना है अप डाउन करना है. साहब ये जो उसका अगर वीडियो शेयर करने से ठीक है ना. या कर सकते. ओके चेंज. क्यों जसना क्या प्रॉब्लम है तेरे को. यस सर. विल हैव साइड प्लान. हु इज दिस जसना. आई डोंट नो आई थिंक. साइड प्लान क्या क्या जसना क्या है मोबाइल में कर रहा है. जैसा कंटिन्यू करो ओके कॉल नहीं है मोबाइल का. देखो अभी यही प्रॉब्लम है इनको. एक्सपीरियंस रोवर है मोस्ट एक्सपीरियंस रोवर इज नॉट रेडी फॉर द डू दिस. जस्ट ना यू डोंट अंडरस्टैंड मतलब इधर है മൊബൈൽ ഓപ്പറേറ്റ് ചെയ്യേണ്ട ആവശ്യമില്ല. ജസ്നെ നീ പുറകോട്ട് നിന്ന് ചെയ്തോ നിന്നെ കാണുന്നുണ്ട് ക്ലിയർ ആയിട്ട് കാണുന്നുണ്ട് ഒരു കുഴപ്പമില്ല. ടേക്ക് എ ലോങ് വ്യൂ. യെസ് ഓക്കേ. Next exercise, we have Russian roulette. Give the 5 to 10 second time to be prepared. Yes, sir. Puja. Yes. Say the exercise name, give the time little bit, let them prepare, then start. Okay, start. And if you are not comfortable with both legs up, then you can put the left leg down. इस वजह देश अपना इसका व्यू को थोड़ा चेंज करो. स्पीकर व्यू पे लाया था.
सुमित बैठ रहा है सुमित लक्ष्मी हवभोजन को थोड़ा सा सिखाओ दो तरीका एक्सरसाइज का लक्ष्मी चैटिंग सीज फ्रॉम द मणिपुर हवभोजन ओके देन वी हैव प्लाटिस रिमूव विशम जी सर मेन स्क्रीन पे पूजा सागवान को लेके आइए और जेशना कंटिन्यू मेन स्क्रीन पे चल रही है अभी बैड डेमोंस्ट्रेशन भी दे रहे Yes, okay, now. Okay, change, start. Okay, then we have plank and shoulder tap. Ready? Up. Okay. Next we have Superman exercise. We'll change after 10 seconds. One hand 10 seconds, second 10 seconds. We'll do 3 times. Position ready? Come on, boys, girls. Ready? Adinath. Start. Stretch your muscles. Side change. Rhythm ke saath bilkul stretch karo. Kapesh, alternative hand leg. Side change. Hold karke rakho wahin pe hold karke. Change. Second hand. Again, hand change. Hand change. Ashwadi, control. Okay, up. Now we have the. Yeah, please. पूजा का जो वीडियो में जो एक्सरसाइज दिखा रहे हैं उसको अगर हमने मेन स्क्रीन में डालने से उसको देखे सभी करेगा क्योंकि पूजा को करने में और कराने में जो बोलने में प्रॉब्लम हो रहा है मुझे लग रहा है वो अगर उसका वो जो स्क्रीन शेयर यहाँ पर करेगा तो स्क्रीन को देखे सभी कर सकते हैं ना हाँ उसको स्क्रीन दे दो ना स्क्रीन दे दो आई थिंक दो यूज कर रहा हूँ मोबाइल भी लाइट वो बेटर है मुझे लग रहा है पूजा का स्क्रीन शेयर करने से ठीक है जो एक्सरसाइज का स्पीकर का आने से सही रहता है मेन स्क्रीन ये कोऑर्डिनेशन उसी से जमेगा नेक्स्ट नेक्स्ट वो उसमें कर लेंगे सर
रेडी, थोड़ा सा टाइम दे दो क्योंकि उनको थोड़ा सा रेडी हो जाए। पूजा आप लॉन्ग वी में रख दो कहीं इसको बार बार टच ना करें क्योंकि सभी वेट कर रहे हैं आपके लिए, वेट कर रहे हो, कंफ्यूज हो रहे हैं। आपका स्क्रीन शेयर करने से आपके लिए वेट करने की जरूरत नहीं पड़ेगा, आपको दिखा देख के बोल सकता है। अब दोनों यूज कर रहे हैं माइक्रोफोन्स। मैम आपकी एक हो रही, एक डिवाइस यूज करो। Okay, ready? Start. Alia, start aye, Alia. Pooja, can you stop for a moment? Can you hear me, Pooja? Pooja, can you hear me? Yes, sir. What you are doing, the player is doing the same thing. जो आप कर रहे हैं प्लेयर वही कर रहा है, जो आप स्क्रीन के सामने बैठा है प्लेयर भी वही कर रहा है। आप दो डिवाइस इस्तेमाल कर रहे हैं, आई थिंक एक डिवाइस को म्यूट करो, चाहे लैपटॉप है तो लॉन्ग व्यू में रखो। आप स्क्रीन के सामने बैठ के जैसा है सभी वेट कर रहे हैं। यूज द वन डिवाइस, एक म्यूट कर दो। लैपटॉप तो लॉन्ग व्यू में रख दो, कर सकते हो। मोबाइल को म्यूट करके साइड में रख लो, आप मोबाइल में देख लो। लैपटॉप को अगर स्क्रीन शेयर करके म्यूट करके इसमें बात कर सकते हैं। यस डोंट कंफ्यूज पूजा, अब मेरी आवाज आ रही है पूजा? मैं इसमें करती हूँ, इसमें मेरी बिल्कुल भी वॉल्यूम नहीं आ रही। जरूरत नहीं आपको मेरी वॉल्यूम। पूजा आप हमारी बात सुन सकती है क्या? पूजा आवाज आ रही है क्या? पूजा के पास पूजा आवाज आ रही है? बिशप जी सर, बिशप जी सर, आपके पास वो पीपीटी है? सर पीपीटी है आपके पास आज का? है सर, लेकिन वो काफी बड़ा फाइल है। कारी एक्सरसाइज का शेयर कर सकते हैं सर? चलाना है बस, एक्सरसाइज को शेयर कर दो प्लीज। सर वो लॉगिन हो गया ये लैपटॉप से, तो मैं उसको पोस्ट कर रहा हूँ। ओके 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 ठीक है। पूजा मैम, यस सर, अभी आप लैपटॉप का वीडियो ऑन कर लीजिए, मैं इसी को स्पॉटलाइट करता हूँ। Get ready for the next exercise. Scissor kick. Okay, start. Use the demonstration.
आगे पूजा थोड़ा और आगे स्लाइड करो। ओके अब नेक्स्ट एक्सरसाइज विल बी अवर बैक बॉल्स। ओके नाउ स्टार्ट बॉयज एंड गर्ल्स जस्ट फॉलो ऑन दिस डेमोंस्ट्रेशन ऑन द स्क्रीन। ओके रेडी स्टार्ट। सत्यवान सत्यवान बालियान एक्सरसाइज करो। क्या कर रहे हो? ओके अब जस्ट टेक रेस्ट नाउ ड्रिंक वाटर 2 मिनट रेस्ट। Pooja, now prepare for the next test, the first exercise. By one, you'll just show on the screen. Yes. Don't be confused. Be cool. Okay, all ready? Just take your position. Okay, plank and leg extension. Start. Ready everyone. Quick. बॉडी को पैरेलल पोजीशन में रखो। हिप को इतना ज्यादा ऊपर नहीं उठाना। अद्विक्ता। ओके अब नेक्स्ट वी हैव साइड प्लैंक। Ready? Adinath. Start ho gaya. Help you, Jasveer. Ready raho.
साइड चेंज डोंट बी लेजी जल्दी से क्विक चेंज ऑलरेडी 10 सेकंड तुम ले लेते हो साइड चेंज करने में शुड बी क्विक मोमेंट सैयद फैज रेडी सीधा रखो पोस्चर ठीक रखो Okay, change. Next, we have Russian twist. Take position. Okay, start. जितना कर रहे हो अच्छे से करो अगर गलत करोगे तो गलत मसल्स पे इंपैक्ट जाएगा और जो कि गलत मसल्स कभी भी स्ट्रॉन्ग नहीं होएंगी वो तुम्हें इंजरी करेंगे Okay, up. Next we have hip thrust and leg extension. Take position. इसका जो impact हमारे quadriceps और hamstrings और glute muscles पे impact होना चाहिए ये muscles तुम्हारी feel them कि use हो रही है या नहीं Okay, start. हिप्स को ऊपर लेके जाओ लिफ्ट कम ऑन मानसा अप एंड डाउन मानसा जस्ट लाइक अ स्टैच्यू डू अप लिफ्ट अप हिप अप ओके लेग चेंज Stretch your muscle. Okay, up next we have Pilates swimmer. Ready? Start. Alternate hand and leg. Feel karo. Back muscles ke liye bahut achhi hai ye. ये दोनों अपोजिट करते टाइम फील करो बैक की मसल्स पे इंपैक्ट हो रहा है या नहीं हो रहा है हैव अ गुड कोऑर्डिनेशन स्लो करो बेसिक से बट अच्छे से करो अरुण साज लेग भी साज कोड़ा बनाम लेगुं कोड़ा बनाम लेग ऑन हैंड्स ओके आप Next, we have plank and shoulder tap. Okay, start.
ओके अब नेक्स्ट वी हैव सुपरमैन एक्सरसाइज. टेक योर पोजिशन. रेडी स्टार्ट. Hand change. Hand change. Hand change. Keeps tight and level with the body level, hands and legs. Bhuvaneshwari. And change. ये हमारे अपर और लोअर बैक के लिए बहुत अच्छी एक्सरसाइज है जिसमें हमारे हैमस्ट्रिंग्स और शोल्डर्स और ग्लूट मसल्स भी इंक्लूड हैं. हैंड चेंज. हैंड चेंज. Okay, up. Next we have V ups. Take position. Okay, ready? Start. लेग्स को स्ट्रेट रखो, नीज को बेंड मत करो. अगर हाफ जा पा रहे तो हाफ ही रखो, नीज बेंड मत करो. Okay, up. Next we have cross body mountain climber. Okay, ready? Start. Try to touch alternate elbow. Just do with good rhythm, jerk mat aane do. Bhavana, continue, continue. Okay, up. Next we have scissor kick. Okay, ready?
लेग्स को स्ट्रेट रखो, शोभा देवी, लेग स्ट्रेट, ओके, अब लास्ट बट नॉट द लिस्ट, बैक पोज, टेक योर पोजिशन, ready, start, बॉडी को स्ट्रेच करते हुए बो पोजीशन में, धनुष की पोजीशन में ऊपर लेके जाओ, एकदम से जर्क से ऊपर मत करो, स्ट्रेच योर लेग्स एंड आर्म्स स्लोली स्लोली अप, लिफ्टिंग योर चेस्ट अप, यस, continue Kirti, we're just laying down, do continuity, okay, up, Ismail sir, yes, first wala aise hi gaya tha to ek set aur karwa le kya, no, yes, I think time is not supportive, I think it'll stop, okay sir, you have to finish by 8 o'clock, drink water, we'll do warm up. No, sorry, cool down. Yeah. Drink water. Okay, ready for cool down? Okay, start with rolling down. Change, hold one leg, second leg straight, leg change, stretch the muscles properly. Okay, change. Try to touch knee. Leg change. शोल्डर ग्राउंड के साथ टच रहेंगे,
ओके चेंज फोल्ड वन लेग स्ट्रेच योर साइड leg change okay change hold both legs and stretch it try to touch your chin or knees okay slow down slowly slowly change now leg change okay change chest up slowly slowly down again chest up down change lift both legs down again both legs up down now only chest up down again chest up down relax okay both legs and both chest up together okay down
change touch your head on the ground stretch your arms straight Right now, right side, stretch your arms. Left side, stretch your arms. Okay, change. Sitting position, hold one leg, try to touch your head on knee, Okay, leg change. Touch your knee with head. Okay, change both legs. Hold and touch your head on knees. Okay, up. Change. Twist your back. Hold it. Side change. Okay, up. Okay, this was today's workout. And now before I conclude this session, I want to thank everyone for your patience and cooperation. और जो गलतियां रही उन्हें माफ करना ये थोड़ा मेरे को एडजस्ट नहीं करना आया एंड स्पेशल थैंक्स टू इस्माइल सर पोलस सर इंद्रपाल सर एंड जोश सर सजी सर एंड विश्वजीत सर वेरी थैंक यू सो मच और इस्माइल सर आज जो मैं भी कर रही हूँ सब आपकी गाइडेंस की वजह से जितने साल कैंप रही एंड टुडे इट वॉज माई फर्स्ट एक्सपीरियंस ऑफ गिविंग कोचिंग And that to be online, ये मेरा life का first experience था जो कि मेरे को हमेशा याद रहेगा और पोलस सर इंद्रपाल सर थैंक यू सो मच फॉर सपोर्टिंग मी और मेकिंग माई प्रेजेंटेशन सक्सेसफुल एंड जो सर एंड साजी सर जो मुझे एन आई एस में सिखाया जो मैंने ये सीखा ये नॉलेज वार्मिंग अप एंड ऑल जो कि मैं एक स्पोर्ट्स प्लेयर थी तो मुझे भी मैं भी इतना नहीं वो करती थी जो कि मेन वर्कआउट के बाद मैं खुद भी स्किप करना मतलब कभी होता था कि चल सर नहीं देख रहे तो चले जाते हैं जो कि मुझे इम्पोर्टेंस पता चला पढ़ा ये सब कुछ जस्ट बिकॉज ऑफ यू पीपल थैंक यू सो मच थैंक यू सर जो हम प्लेयर्स ओवर्स सभी वार्म कर रहे कूल डाउन कर रहे प्रोग्राम के बाद कूल डाउन कर रहे ये सब कुछ कर रहे लेकिन उसके इम्पोर्टेंस के बारे में ब्रीफली बता दिया क्लास में जो किस लिए करना है किस किस वजह से किस क्या इसके यूज है कूल डाउन वार्म करने का यूज क्या है और साथ साथ कूल डाउन करने का यूज क्या है
एक ब्रीफली बता दिया, साथ गॉक ट्रेनिंग भी करा दिया. थैंक यू पूजा मैम फॉर योर वंडरफुल सेशन. थैंक यू इस्माइल साहब. जैसे पौलुस ने बताया था इंपॉर्टेंस ऑफ द, ये पूजा भी अच्छी तरह एक्सप्लेन किया. थैंक यू पूजा. जब एक रोवर बन जाता है कई बार कैप्सेज होता है. आज पूजा भी थोड़ा सा कंफ्यूज था, डजंट मैटर. अभी पता चला कि कोच बनना इतना आसान भी नहीं है. यस सर. आई के टेलिंग वन थिंग टू पूजा एंड ऑल न्यू कमिंग कोचेस. इवन आई एम गिविंग द क्लासेस on the Thursday, but one day before, after the 20 year experience, I take one rehearsal before one day. कल भी हम रात भर बैठ के पढ़ते हैं कि ताकि गलती ना हो. मैं ये जैसे आपको बताना चाहता हूँ, खास करके जो कोचेस जिसमें देख रहे हो, सामने आँख करना इतना आसान नहीं है. जब हम जो क्लासेस देते हो, यू मस्ट बी प्रिपेयर प्रॉपरली. ओके, फर्स्ट टाइम है पूजा के लिए, नॉर्मल है. लेकिन जब भी आप प्रिपेयर करके आते हो, जितने भी एक्सपीरियंस कोचेस, मैं भी कल भी क्या किया, जब जब आते हो हम पूरा रात भर बैठ के पढ़ते हो, एक बार रिहर्सल कर लेते हो, क्लब में भी जाके हमने प्रैक्टिकल कर लेते हो बच्चों के साथ, देन कम टू द जो देने से लेकर थे. ये चीज जरूरी है, सीखना जरूरी. गलतियां होती है, खास करके जो लैपटॉप या मोबाइल्स को ये ऑपरेट करने में थोड़ा सा दिक्कत होती है. अच्छा प्रिपेयर करके आना जरूरी है. डजंट मैटर, जब तक गिरेगा नहीं तो दौड़ेगा कैसे, वो तो नॉर्मल है. Hopefully next time will be much better. Thank you, Pooja. Thank you, Ismail sir. Joseph. Good morning, everyone. Pooja, आज briefing किया एक्सरसाइज cool down and warm up का एक्सरसाइज का जो briefing किया बच्चों को, तो बच्चों को किसी को तो मालूम नहीं उसका फायदा क्या है, क्या हो रहा है, क्या नहीं हो रहा है, अगर का मसल के बारे में भी. तो बहुत अच्छा फर्स्ट एक्सपीरियंस में बहुत अच्छा किया पूजा. कीप इट अप. थैंक यू. हमारे साथ थैंक यू जो सर. हमारे साथ आज कायाकिंग कैनोइंग का कोच ईएमई का कोच है फ्रॉम आनवान से, कर्माटो प्रसाद कायाकिंग से जुड़ा हुआ है. सर कर्माटो प्रसाद डेली क्लास तो आ रहा है, जो हमारे क्लास के ऊपर क्या आपने मुझे बोलने का मौका दिया है. और थैंक टू ऑल माय कलीग कोचेस एंड ऑल डियर एथलीट और रोवर्स. थैंक्स. एंड मैं थैंक्स इस्माइल साहब को भी थैंक्स बोलना चाहता हूँ, और जितने भी कोचेस हैं, इंद्रपाल साहब हैं, जैकब साहब हैं. तो आज पौलुस साहब ने मुझे यहाँ मौका दिया, थोड़ा सा मेरी एक्सपीरियंस और जो देखा, मैंने जो देख रहा हूँ तो उसको थोड़ा शेयर करूँ. मैं भी मौका दिया है तो मैं शेयर करता हूँ. जो ये ई पाठशाला चला रहे हैं जो ऑनलाइन, बहुत ही अच्छा है अपने एथलीट के लिए. और बहुत सारे ऐसे कोचेस भी हैं, कई बार ऐसे जो प्रोग्राम होता है, बहुत सारे ऐसे सीनियर कोचेस पढ़ाते हैं, तो जूनियर कोचेस को भी मौका मिलता है सीखने का, और ऑल्सो प्लेयर को तो मिलता ही है. तो ये बहुत बढ़िया बात है. और जो आशा करते हैं कि ये पाठशाला चलता रहे और कोचेस और जो प्लेयर्स है, कोचेस से बहुत कुछ सीखता रहे. कोचेस भी बहुत सारे गलतियां देखते हैं, बताते हैं, तो ये बहुत ही अच्छा प्लेटफॉर्म है लॉकडाउन के दौरान जो चलाया जा रहा है. तो मैं ज्यादा कुछ नहीं बोलता हूँ. थैंक यू ऑल आरएफआई और जो रोइंग फेडरेशन को भी मैं थैंक यू बोलना चाहता हूँ, जो मुझे आज बोलने का मौका दिया. थैंक यू ऑल. थैंक यू सर. थैंक यू कर्मा साहब. थैंक यू. जो एक क्लास के लिए पूरा सपोर्ट देके पीछे से सपोर्ट दिया था पूरा इंद्रवर साहब, सब आज इंद्रवर साहब वेलकम. थैंक यू बोल साहब. थैंक यू पूजा. आज का जो एक्चुअली फर्स्ट एजुकेशन पार्ट था, जिसमें आपने बताया कि वार्म अप एंड कूल डाउन का जो इम्पोर्टेंस है, वो कितना अच्छे से ब्रीफ किया. बहुत ज्यादा हाई कॉन्फिडेंस था. और स्पेशली हमारे पास जो कंप्लेंट आती थी कि आप लोग इंग्लिश यूज नहीं करते, खासकर तमिलनाडु की तरफ से, तो आज आपने उनका कोटा पूरा कर दिया है. आज बल्कि बीच में आपको बोला गया बार बार कि आप हिंदी यूज कीजिए, तो उसके लिए बहुत बहुत थैंक यू फर्स्टली. और बीच में जो पूजा ने आज बच्चों से पूछा,
कि आपका क्वाड्रिसेप मसल्स कौन सा है, हैमस्ट्रिंग मसल्स कौन सा है, तो बच्चे देखते रह गए कि ये क्या पूछ रही है। तो मैं तो इतने दिन से ये चीजें बता रहा हूँ, तो सभी बच्चों से आज जैसे पूजा ने आपको हिंट दे दिया है, तो मैं भी आप ये नेक्स्ट क्लासेस में ये चीज यूज करूंगा और आपसे पूछूंगा कि आपका मसल कौन सा है। तो सभी बच्चे अपने मोबाइल में जो मसल्स की एक पिक्चर्स आती है उसको चेक कर लें और उसमें देखें कि आपका कौन सा मसल्स है। तो ये एक गुड इंडिकेट दिया है पूजा ने, जिससे कि हम इनकी नॉलेज को और ज्यादा अपग्रेड कर सकते हैं। और बीच में थोड़ा बहुत प्रॉब्लम होता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, नेक्स्ट टाइम वो पूजा को नहीं होगा। तो वो एक्चुअली क्या है, जो पूजा का जो क्वालिटी है वो एजुकेशन अच्छा है, लेकिन कोचिंग कभी किया नहीं, तो कोचिंग और उसमें थोड़ा सा डिफरेंट रहता ही है। तो फिर भी उसने बहुत मैनेज किया, तो इसके लिए आज की वंडरफुल सेशन के लिए पूजा थैंक यू वेरी मच। थैंक यू नोबल साहब। दिस इज पूजा ने सेल्फ इनिशिएट लेके आ गया अपना क्लास हमें ले लेंगे। वो सेल्फ कॉन्फिडेंस के साथ वो आगे आके जो क्लास, ये एक अच्छा क्लास आ गया, वंडरफुल सेशन हमारे लिए जो सम्मानित किया, जो एकदम अच्छा लगा था सभी के लिए, बहुत बेनिफिटिव हुआ। क्योंकि जैसे मैंने पहले बोला था, वहां पर लॉकडाउन सभी कर रहे हैं, लेकिन इसके बीच में कुछ पहले जब फील्ड में रहेगा तब ये इसका बेनिफिट, इसका जो नुकसान पता नहीं चलता। क्योंकि हम भी जैसे कोच देख रहा तो हम भी करेंगे, कोच नहीं देख रहे चुपचाप साइड से निकल जाएगा इसे वाला, उनके लिए भी एक फायदा यही हुआ का इसमें क्या फायदा है, इसका बेनिफिट क्या है, इसका नेगेटिव पॉइंट्स क्या है, उसको आज समझा दिया। थैंक यू वंस अगेन, थैंक यू पूजा। और इसी के साथ आज का सेशन ये हम खत्म करेंगे। पोलो से कैन यू गिव वन सजेशन, हम तो डेली तो ले रहे अपना मेन स्टाफ, तो कैन यू इंट्रोड्यूस वन कोच लाइक इन ए वीक, वन से वन कोच इन द वीकली Who is it, NIS and experienced coach? Let them come up like Pooja, like Manalisa, just come with a proper program, just contact with the Indrapal at the Paulos. What is the topic they are going to do? Let them come on the screen and give their experience like today. Sure, sir. Okay, karenge sir. Is ka wohi ek start kar rahe sir. Jo firstly initiate leke samne aa gaye unko humne pehle chance de diya with proper subject. Ek ye ke jo ye suggestion se bhi hai, agar sahi ke taraf se bhi aaya, sabhi sahi ke coaches class mein involve hona hai, karke ek wo bhi kar le ke meeting mein baat hua tha, sabhi aayenge means ye program ko aur achhi tarah sabhi ka participation se achhi tarah aur aage leke jayenge. साथ साथ अभी जो कायाकिंग का जो क्लासेस तकरीबन जो क्लास रूट लेवल का खत्म हो चुका है, हमारा जो रोइंग का क्लास ऐसे स्टार्ट किया था कि ग्रास रूट और जो डेवलपमेंट, क्योंकि हमने जो ये प्रोग्राम लॉकडाउन का टाइम है साई की पाठशाला शुरू करने से पहले हमने ऑनलाइन भी ट्रेनिंग प्रोग्राम शुरू किया था, जो नया सिलेक्शन न्यू इनमेट से उनको भी हमने ट्रेनिंग करा के डेवलपमेंट लेवल से फिजिकल कंडीशन कराने के जैसे लेवल में लेके आया था, इसलिए हमने ये प्रोग्राम ग्रास रूट और डेवलपमेंट लेवल का एक ही साथ शुरू किया है। इस प्रोग्राम हम आगे कंटिन्यू करेंगे इसके और एक महीना, इसलिए अब जो जो भी इंटरेस्ट लेके आगे आ रहे हैं कोचेस उनको भी हम शामिल करके प्रोग्राम अच्छा करके जाएंगे। और जो नेक्स्ट मंडे के प्रोग्राम के लिए कुछ सजेशन होगा इंद्रवाल साहब के साइड से, वेलकम इंद्रवाल साहब। जो ना मंडे को ट्रेनिंग होगा वो उसमें एक दो एक्सरसाइज के बीच में आपको थेरा बैंड का जरूरत पड़ेगा, बाकी सब फिजिकली नॉर्मली होगा, बॉडी वेट से होगा। तो आप मंडे मॉर्निंग प्रिपेयर रहें, थेरा बैंड जरूर अपने साथ में रखें। थैंक यू। ओके थैंक यू ऑल पार्टिसिपेंट्स, स्पेशली थैंक्स टू पूजा क्लास के लिए। पोलो साहब, थैंक यू ऑल, हैव अ नाइस डे। पोलो साहब एक मिनट सर। एक्चुअली मैं एक चीज भूल गया स्माइल साहब के बारे में बताना, क्योंकि कल की क्लास मैंने मिस किया था, लेकिन मिस किया किसी बहुत जरूरी काम था, कहीं गया था बाहर, घर पे नहीं था, लेकिन उसकी जो बाद में मैंने क्लास देखा फेसबुक में, तो कल जो स्माइल साहब ने क्लास लिया था वो बहुत ही अच्छा क्लास था, और साहब के मेरे ख्याल से साहब के टॉपिक से बहुत डिफरेंट था और बहुत ही स्ट्रॉन्ग, मतलब बच्चों के लिए सिंपल था, थोड़ा सा सिंपल ही दिया था बच्चों को समझने के लिए, ज्यादा नहीं। कोचेस तरफ से तो नहीं, वो ठीक, वो मैंने पूरा सुना है,
एक्चुअली मेरे लिए वो इजी था क्योंकि मैंने अभी एनएस किया है, तो मैंने किया हुआ था, लेकिन साहब ने वो उसको इतनी अच्छे से ब्रीफ कर दिया, मेरे को ऐसा लग रहा था जैसे दोबारा एनआईएस करके साहब ने सारा कुछ सीख के दोबारा से कर दिया, एक डॉक्टर बन गए थे कल मैं साहब। थैंक यू साहब। थैंक यू इंद्रपाल। जैसे इस्माइल साहब ने बोला दो तीन रिहर्सल के बाद इस्माइल साहब आ रहे, कल का क्लास ऐसे खाली जो पार्टिसिपेंट्स हैं जो ट्रेनर्स के लिए नहीं है, स्पेशली कोचेस को भी एक रिफ्रेशमेंट कोर्स का जैसे हुआ था उसके लिए मैं स्पेशली इस्माइल साहब को थैंक्स बोलो। और आगे हम यही एक्सपेक्ट कर रहे हो और आगे कोचेस पार्टिसिपेंट्स के साथ कोचेस के लिए भी फायदा होने वाला क्लास और इस्माइल साहब के साइड से और एक्सपेक्ट करके आज का क्लास यहाँ हम खत्म कर देंगे। हैव ए नाइस डे सभी को। थैंक्स Thanks all participants and coaches. Thank you, Thank sir. You. Thank you. Thank you to all.